Evening friends, I am Mukhtar Gaur. Today I am explaining you India's land surface. मैं इसे writing form में समझाने के बाद मैं आपको map में भी समझाऊंगी हिंदी और इंग्लिश दोनों में. Let's start. India stretches 3,214 kilometers from Ladakh in the north to Tamil Nadu in south. Means इंडिया फैली हुई है नॉर्थ में लद्दाख से साउथ में तमिलनाडु तक. 3,214 किलोमीटर तक. इट स्ट्रेचेस 2,933 किलोमीटर फ्रॉम अरुणाचल प्रदेश इन द ईस्ट टू गुजरात इन द वेस्ट. मीन्स ये इंडिया फैली हुई है ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश से वेस्ट में गुजरात तक 2,933 किलोमीटर तक. इंडिया इज पेनिनसुला बिकॉज इट इज सराउंडेड बाय वाटर ऑन थ्री साइड. इंडिया पेनिनसुला कंट्री कहलाती है क्योंकि ये वाटर से तीनों तरफ अपने खुद के तीनों तरफ घिरी हुई है. इट हैज द इंडियन ओशियन इन द साउथ. और ये इसके बाद इंडियन ओशियन साउथ में है. द अरेबियन सी इन द वेस्ट. और अरेबियन सी वेस्ट में है. एंड द बे ऑफ बंगाल इन ईस्ट. और बे ऑफ बंगाल ईस्ट में है. नाउ आई एम एक्सप्लेनिंग यू इंडियाज लैंड सरफेस थ्रू मैप. आपकी सुविधा के लिए यहाँ मैंने 4 डायरेक्शंस बनाए हैं. नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट. मीन्स This is India's north, this is south, this is east and this is west. In north, from Ladakh to Tamil Nadu, India's land surface is 3,214 kilometer. And in east, from Arunachal Pradesh to Gujarat, India's land surface is 2,933 kilometer. You can see here a blue line. From here is started water. Means आप यहाँ एक blue line देख रहे हैं. यहाँ से water start होता है. And India is also called a peninsula country because it is surrounded by water on from its three sides. Means India peninsula country इसलिए कहलाती है क्योंकि ये तीनों तरफ से पानी से घिरी हुई है. East में Bay of Bengal है, West में Arabian Sea है और साउथ में इंडियन ओशियन है. नाउ द क्वेश्चंस ऑकरिंग दिस चैप्टर आर व्हाट इज द लैंड सरफेस ऑफ इंडिया. एक्सप्लेन हाउ मच इंडियाज लैंड सरफेस फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ. हाउ मच इंडियाज लैंड सरफेस फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट. What is peninsula means? Why India is called a peninsula country? अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे. जय हिंद, वंदे मातरम.